अस्सलाम वालेकुम भाईजान अज आ गए असी एक होर वीडियो तुहाडे वास्ते लैके जनाब। इंजन बड़ा ज़बरदस्त है। पहले खूह वेख लो, खूह किहो जिहा, फिर तुहानूं इंजन वाले पासे लै चलदे हैं जी। ए जी 40 फुट डल सीगी जिहदे विचों पानी कढ के बाहर कड्ढी रखदा सीगा जी। नहीं अजे कोई नहीं आया भाई। आ जांदा भाई, आ जांदा बड़े वसी दे आया सी इंजन वेखण ते ओ पिछले उदे पहुंचे बैठे नु हाल यार गत्ती बैठे। चलो जानवर। I never actually been thrown into a trash can or anything like that. You were somebody that you want to have to bring sunglasses in street fight I can. You understand? Who are you? ना की है चाचा जी। इंजन असी जी लै लिया जी। इंजन वेखो तो दसो किन्ने तक दा लैना है या किन्ने दा है। ये असी लै लिया। हुण जी असी पट्टन आए खड़े हैं तो एक बार जरा गेड़ा ला के चैक करते हैं दोबारा। पहले भी चैक तो किया सीगा। इंजन साफ सुथरा है, बेहतरीन है, एडी मुरम्मत भी नहीं मांग रहा। रोली हाथ में फैंडी पैर में टशन देखिए यारा का जब चल काफला कारा का तेरे होश जोश से खो जाएंगे। जिन्हें तू बेस्ट फ्रेंड बतावा एक दूर में रो जाएंगे। 2 टकीला शॉट मारते न बाती 50 बजा रखी। फोन तेरी मेरा नंबर मांगा सहेली फैन बना रखी। मखा आंडू पांडू ना लाइए ये ले जा विड़त काना। भाईजान साड़ी वीडियो नू लाइक शेयर करके चैनल सब्सक्राइब कर लिया करो। मैं सैड बिठाला तेरे जैसी सुंदरा ने फिर जैक स्पैरो बनकर डावा डॉलर देख समुद्रा में। कलम गुरूद मेरी ठेठ सी बोली हरियाणे ते दरअसल में उठ का कोई जानदा नहीं जब बाजा होगा सर्कल में। 1 लाख डॉलर की गाड़ी तेरे यार के नीचे है। आगे बढ़ने वाले ते सारे खींचा है। चलो बोलते हैं किसे पार्टनर देख साढ़े सके को नहीं वो 24 ए 21 भाई जान मैंने ये दसो कि HR पंप पायदार है या H क्लास पंप। सारे जिन मालूमात है ना पंप दे दसो। शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया। भाईजान जनाब तुसी वीडियो जी वेख ली है। ये इंजन की चलाई थले चैक कर लो क्योंकि इनू मैं दोबारा अपने को जो ले जाके फिट फुट करके साली ना चलाना ये सैटिंग बैटिंग करनी है। तो फिर तुसी मैंने दसना कि इंजन इत्थे सही चल रहा है उत्थे सही चल रहा है। वीडियो में पार्ट 2 बनावांगे इंशाल्लाह। तुसी ये वीडियो चैक करना तो सारे चैनल सब्सक्राइब करके तो लाइक शेयर कर लिया करो। शुक्रिया। For more updates, subscribe to our channel, click the show links and enjoy watching the videos.